હજીરા બસ અને ડમ્પર વચ્ચે અકસ્માત મામલો અકસ્માતના સીસીટીવી ફૂટેજ આવ્યા સામે ડમ્પર ચાલકની બેદરકારીના કારણે અકસ્માત બન્યો ફૂલ સ્પીડમાં ડમ્પર આવતું હતું હજીરા પોલીસે સીસીટીવીના આધારે તપાસ શરૂ કરી અકસ્માતમાં એક યુવકનું મોત થયું જ્યારે ત્રીસ લોકોને નાની મોટી ઈજાઓ થઈ હતી રિપોર્ટર હિતેશ ગલચર એબી ફોર્ટી ન્યૂઝ સુરત मेरा नाम दिलीप प्रसाद है दिलीप भाई क्या घटना बनी थी और कितने आठ बजे करीब में हुआ है चालीस पचास लोग करीब थे हम लोग ड्यूटी के लिए जा रहे थे फिर क्या हुआ हम लोग ड्यूटी में से जा रहे थे हमारा गाड़ी भी अच्छे से जा रहा था वहाँ पे तो यू टर्न दो नंबर एल गेट के सामने डम्फर वाला लाके हमारे बस के बीचों बीच दीछ मारा हमारा बस पूरा पलटी हो गया इसमें कितने लोग थे बस में और कितने के लोग मौत तो अभी घर मालूम पर एक आदमी का हुआ है बस और एक आदमी और बाकी आदमी का पैर टूटा हाथ टूटा है बाकी सबको थोड़ा बहुत सबको इंजरी आया है बस पे दो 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 दो। नहीं चालीस पचास आदमी सबको लगा सबको लगा थोड़ा बहुत कुछ आदमी ज्यादा सीरियस भी है